अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इजी कुकिंग विद अंबर। तो आज मैं अपना हैप्पी एंड प्राउड मोमेंट आपके साथ शेयर करूंगी, जो कि स्नैक वालों की तरफ से मुझे अचीवमेंट अवार्ड एंड सर्टिफिकेट दिया गया है। तो चलें जी, मैं आपको ये दिखाती हूँ। सब चीज़ें बहुत ही खूबसूरत और हैंडी चीज़ें हैं, बड़ी यूज़फुल चीज़ें हैं। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन फ्री में आप तक पहुँचे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।